देखिए यहाँ पे गैस जला दिए हैं और यहाँ पे हम 2 लौंग 1 इलायची लिए हैं। बहुत ज़्यादा आपको खांसी हो रही है, तुरंत आपको राहत चाहिए, कितना भी ज़ोर से खांसी हो रहा है आपको, तो इस तरह से आप बनाइएगा इस नुस्खा को। गैस जल जल रहा है, देखिए चम्मच में हम रखे हैं यहाँ पे, ये भी जल रहा है, देखिए पूरा ही जल जाएगा और खांसी में बहुत ही फ़ायदा करता है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट करके भी बोलिएगा कि आपको फ़ायदा हुआ है, नहीं हुआ है। देखिए इस तरह से गैस मेरा बंद हो गया, फिर भी देखिए वो जल रहा है, लौंग और इलायची, ज़्यादा नहीं 2 लौंग 1 इलायची है। इस तरह का टिप्स फॉलो कीजिएगा। देखिए जल गया, अब ये ठंडा हो जाएगा तो इस तरह का कूटने वाला हम लेंगे और इसमें डाल देंगे और इसको कूट देंगे। जैसे ही कूटिएगा एकदम पाउडर हो जाएगा। देखिए जैसे इसको करेंगे तो ये पाउडर हो गया। देखिए कटोरी में इसको निकाल लेना है, छोटा सा बर्तन में। देखिए इसमें हम निकाल लिए हैं इसको और यहीं पे एक अदरक का टुकड़ा लीजिएगा, अदरक को कूच के और उसका रस निकाल के इसको मिला दीजिएगा और इसको पूरा आप पी जाइएगा। आपको तुरंत खांसी में बहुत ही राहत आएगा। देखिए इस तरह से आप पी जाइएगा।